एक घने जंगल में एक समझदार कौवा रहता था। उसका नाम था कालू। वह उड़ने में तेज और दिमाग से तेज था। उसी जंगल में 3 सुंदर चिड़ियां रहती थीं, चिकी, पीली, मुनिया, नीली और गुड़िया, लाल। वे तीनों पक्की सहेलियां थीं और दिन भर मिलकर उड़ती, खेलती और गीत गाती। कालू अक्सर उन्हें देखकर सोचता, ये चिड़ियां तो कितनी खुश रहती हैं, लेकिन थोड़ी नासमझ हैं। एक दिन इन्हें मुसीबत में पड़ते देर नहीं लगेगी। एक दिन चिड़ियां दूर के खेतों में दाने चुगने चली गईं। वहां एक शिकारी ने जाल बिछा रखा था। उन्हें बिना सोचे समझे दाना दिखा और वे तीनों जाल में फंस गईं। अब वे फड़फड़ाने लगीं और घबरा गईं। चिकी बोली, अब क्या करें, हम तो फंस गईं। मुनिया ने रोते हुए कहा, काश हम कालू की बात सुनते, वो हमेशा सोच समझकर उड़ता था। गुड़िया ने कहा, हमें मदद चाहिए। और तुरंत उसी समय आसमान में उड़ता कालू दिखा। उसने नीचे देखा तो तीनों चिड़ियां जाल में फंसी थीं। वह तुरंत नीचे आया। कालू ने पहले चारों ओर देखा, फिर एक तेज योजना बनाई। उसने अपनी चोंच से जाल के कमजोर हिस्से को खींचना शुरू किया। चिड़ियां भी एक साथ धीरे धीरे फड़फड़ाने लगीं, जिससे जाल थोड़ा थोड़ा ढीला होने लगा। कुछ ही देर में जाल खुल गया और तीनों चिड़ियां उड़कर बाहर आ गईं। वे बहुत खुश हुईं और कालू से बोली, तुमने आज हमारी जान बचाई। हम अब से कभी भी बिना सोचे कोई कदम नहीं उठाएंगी। कालू मुस्कुराया और बोला, सच्ची दोस्ती में समझदारी और मदद दोनों जरूरी होती हैं। उस दिन से चारों अच्छे दोस्त बन गए और जंगल में साथ साथ रहते, उड़ते और गीत गाते। सोच समझकर फैसला लेना और सच्चे दो।